अशीरा किचन बाई रेसिपी में आपका बहुत बहुत स्वागत। नमस्कार। आज हम अदरक की कैंडी बनाने जा रहे हैं। 50 ग्राम मैंने सबसे पहले हमने क्या किया कि गैस को ऑन कर दे, ऊपर कढ़ाई रख दी ताकि कढ़ाई गर्म हो जाए, ये टाइम बचेगा हमारा। ये 50 ग्राम ने अदरक को उस छिलका उतारा, धोया, बनाया, उसके बाद इसको कद्दूकस करेंगे। और जितना अदरक होगा उससे दुगना हमने गुड़ लेना। 100 ग्राम ने गुड़ ले लिया, उसके भी हमने टुकड़े कर ताकि जल्दी जल्दी मेल्ट हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले जे अदरक को कद्दूकस करते हैं। बहुत जल्दी बनती है कैंडी। कैंडी का ये फायदा होगा कि बच्चे आराम से गोली चूस लेंगे। इससे की खांसी, गला खराब बिल्कुल नहीं होगा, खांसी दूर हो जाएगी एकदम। जैसे सर्दियों का इलाज है। अदरक भी गर्म होता है, गुड़ भी गर्म होता है। हो गया। अब क्या करेंगे, देसी घी हमें 1 चिमटा देसी घी लेना, देसी, दूसरा नहीं डालना। अदरक के मुताबिक आप घी ले लो, जिसमें अदरक हमारा थोड़ा सा ब्राउन हो जाए। अब हम इसमें पकाएंगे, ब्राउन करके। अगर घी आपको थोड़ा सा कम लगता और डाल दो, ये इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, साथ में लगना चाहिए। जितना अदरक हो दुगना हो। आप भी अपने किचन में जाकर बनाकर देखिए और बच्चों को दो, आप भी लो। ये गर्म चीज है। ऐसे इसको भूनते जाओ। आंच को धीमी रखना, तेज नहीं रखना। अगर कच्चा अदरक होगा तो जो गोली जो हमारी ना अदरक की, वो कैंडी की गोली खराब हो जाएगी। थोड़ा इसको पका लें, उसका पानी अच्छी तरीके से सूख जाए। जब पानी सूख जाएगा समझो ये हमारा अदरक भून गया। ऐसे करके इसको पानी इसका सूखने लगा, पानी फैल अब ये सब भून जाएगा। और ये ध्यान से साथ लगेगा तो अदरक कम होता जाएगा। देखो भुन गया। अब इसे हम क्या करेंगे, गुड़ जो हमने 100 ग्राम लिया, गुड़ इसमें डाल देंगे। अब धीमी आंच पे इसको रखेंगे, गुड़ को मेल्ट करते जाएंगे। सारा ही हमने टुकड़े छोटे करके मेल्ट करना। बस जब मेल्ट होना शुरू हो जाएगा, सारा एकदम मेल्ट हो जाएगा। गुड़ बहुत जल्दी मेल्ट होता है। हो गया, बस और करते हैं, ये सारा पूरा मेल्ट हो जाएगा। मेल्ट होने के बाद इसको 1 सेकंड के लिए पकाएंगे बस। उसके बाद गैस को बंद करेंगे, इसको नीचे उतार लेंगे, ठंडा हो जाएगा तो गोलियां बना देंगे ताकि बच्चे आराम से चूस सके। बड़े भी खा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं, बड़े भी ले सकते हैं। बच्चों को ज्यादा
बच्चे नहीं लेते ऐसी चीजें, गोली चूस लेते हैं। हो गया ना मेरा। थोड़ा सा पका लो। अदरक से सूंठ बनती है। अगर हम अदरक नहीं हमारे घर में तो हम सूंठ का बना सकते हैं। अदरक की जगह सूंठ डाल दो 1 चमचा, उसका बना लो। सूंठ तो अदरक से बनती है ना, जब अदरक सुखा के दे देते हैं। अब इसको आंच को बंद करेंगे, इसको ठंडा होने के रख देंगे। थोड़ा सा ठंडा होगा ताकि हाथ में चिपके नहीं, फिर हम इसकी गोलियां बनाएंगे। ये देखो, देखो जी हमारा ठंडा हो गया। अब ठंडा होने के बाद हम क्या करेंगे, जहाँ से लेंगे ऐसे करके बनाते हो। गरम गरम नहीं लेना, हाथ जल जाएगा, चिपकेगा, उतरेगा भी नहीं। ऐसे करके जो गोलियां बनाते जाओ। कोई मुश्किल नहीं है। आशा है कि आपको जो मेरी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। ये बच्चों को आदत होती नहीं खाने की, खांसी होती, दवाइयाँ लेते पीने के लिए। आप ये गोली दे के देखो अदरक की और गुड़ की, खांसी झटपट भाग जाएगी। आशा है कि आपको खूब पसंद आएंगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।